सो गाइज ये देख लो, यहाँ पे वेल्डिंग का प्रॉपर काम चल रहा है। 2 सिलेंडर्स यहाँ पे हैं और ये वाइट कलर की टाटा की कार है। कौन सी कार है आप लोग गेस कर सकते हो? करो तब तक मैं बताता हूँ। यहाँ पे देखो किस तरह से वेल्डिंग की जा रही है और काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रॉपर एकदम प्रिकॉशंस के साथ, काफ़ी सेफ्टी के साथ जो भी वर्कर्स हैं वो कर रहे हैं। और ये टाटा जेस्ट है आई थिंक, मेरे ख्याल से मुझे तो वही लग रही है। अभी मैंने देखा नहीं, मैं भी जाके कंफर्म करूँगा। तो मैं सोचा चलो कैसे काम वगैरह होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलो पीछे चल के मैं दिखाई देता हूँ ये कौन सी कार है। एक बार आप लोग को भी कंफर्मेशन हो जाएगा। सो ये यहाँ पे प्रॉपर काम हो गया है अभी और बाकी है। और ये देख लो, आई थिंक टाटा जेस्ट, यहाँ टाटा जेस्ट है, ये देख लो।